मैं गुज्जर डेयरी फार्म हाउस से नंदराम गुज्जर। और ये आज 7/14/2020 का वीडियो है। बहुत ही प्यारी सोन का पिला लेके आया हूँ। अभी 2 दिन हुए हैं फार्म पे आए हुए। जो आप देख सकते हो इसके कान, आँख, होठ और पूँछ आप देख सकते हो। हर क्वालिटी में जो भी देखना चाहते हो वो ब्राउन कलर का है, जिसे सोन का पीला बोला जाता है। जैसे खुर भी देख सकते हो पूरे ब्राउन है। आपको वीडियो में अच्छी तरह से दिखाई नहीं दे रहे होंगे। और नाभि भी देख सकते हो, बहुत ही प्यारी नाभि है। और सींगों का साइज़ देख सकते हो, बहुत ही छोटे छोटे हैं। कान देखो इसके, बहुत ही प्यारे हैं। देखो बहुत ही प्यारी बच्ची है। देख सकते हो आप, आँख देखो इसकी बिल्कुल बारीक है। आप देख सकते हो बिल्कुल बारीक आँख है। सिर देख सकते हो, उठा हुआ सिर है। ये देखो। ये देखिए पूंछ, अच्छी तरह से दिखा देता हूँ पास में से। देखो पूरा ब्राउन है। ये देखिए, बहुत ही प्यारी बच्ची है जी।